अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है भाई। आज आपकी खिदमत में आपका भाई लेके आया है डॉलेंस का रेफ्रिजरेटर 9160। माशाल्लाह इनमें देख लें हमारे पास ये कलर अवेलेबल हैं, आपको दिखाते हैं। ये सही है और ये कलर भी अवेलेबल है। ठीक हो गया। क्रोम अवांते ई क्रोम प्रो। आज हम जिसको रिव्यू करेंगे वो है ये वाला। ठीक है, डॉलेंस रेड कलर। पहले इसको अंदर से देख लें फिर स्पेसिफिकेशन बताते हैं। ये इसकी है स्पेसिफिकेशन। लोएस्ट टेम्परेचर पे चलता है, पावर से बिजली से करता है, लोएस्ट टेम्परेचर, 12 साल कंप्रेसर की वारंटी। ओके।